बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमारे एक हमारा फॉलोअर है, एक दोस्त है। उन्होंने हमें एक मैसेज भेजा है और उसमें उन्होंने लिखा है कि हमें कैसे पता चलेगा कि जो सी है ये एस की आवाज़ कब देगा और ये के की आवाज़ कब देगा। तो इसके लिए एक छोटा सा फार्मूला है, वो है आपने ये इसको याद रखना है, ठीक है। आई ई वाई, अगर सी के बाद आई आ जाए या ई आ जाए या वाई आ जाए तो सिर्फ़ और सिर्फ इस हालत में सी जो है वो सी की आवाज़ यानी एस की आवाज़ देगा। इसके अलावा सी के बाद कोई भी लेटर हो, आर हो, ए हो, ओ हो, यू हो, कोई भी लेटर हो, उन सब हालात में सी जो है वो के की आवाज़ देगा। मिसाल के तौर पे एक लफ्ज़ है आइस यानी बर्फ़, आइस या आइसक्रीम जिसे कहते हैं हम, आइस। सो इस आई सी ई, ये आइस की स्पेलिंग है। अब इसमें आप देखें कि सी के बाद ई आया है, तो वो जो 3 लेटर्स हमने बताए थे आपको कि अगर सी के बाद आई ई वाई में से कोई भी आ जाए तो इस हालत में जो सी है वो एस की आवाज़ देगा यानी आइस। इस तरह दूसरा लफ्ज़ है राइस यानी चावल, राइस। सो इस आर आई सी ई, तो सी के बाद फिर ई आया है, तो इस वक्त भी जो है सी जो है वो एस की आवाज़ देगा, की आवाज़ देगा, ठीक है। एक और लफ्ज़ ले लेते हैं साइकिल। साइकिल में देखें तो सी के बाद वाई आता है, साइकिल की स्पेलिंग है सी वाई सी एल ई, साइकिल। अब इस लफ्ज़ में आप देखें, आपको दोनों समझ आएगी, ठीक है। जो पहला सी है उसके बाद आता है वाई, तो ज़ाहिर है आई ई वाई में से कोई भी आएगा सी के बाद तो वो एस की आवाज़ देगा। इसके बाद इसी लफ्ज़ में दूसरा सी है सी वाई सी एल ई, सो ये स्पेलिंग है साइकिल की। तो ये जो दूसरा सी है उसके बाद आप देखें उसके बाद एल आया है, साइकिल, तो वो फिर के की आवाज़ देगा क्योंकि वो आई ई वाई के बग़ैर एक और लेटर आया हुआ है। तो ये मेरे ख़्याल से अब आप लोगों को आना चाहिए, तो ये याद रखें। अब आप दूसरी तरफ देखें, अगर सी के बाद कोई भी लेटर आ जाए, मिसाल के तौर पे कैट, सो सी ए टी, सो आई ई वाई में से कोई भी नहीं है, तो इस वक्त सी जो है वो के की आवाज़ देगा। एक और लफ्ज़ ले लें कैलेंडर, सो ए सी ए, अगेन क्रश, सो ए सी आर यू एस एच, सो ए सी आर है तो इस वक्त भी सी जो है वो के की आवाज़ देगा। क्लियर, सो इस सी एल ई ए आर, सो इस क्लियर। सो क्लियर में फिर देखें आप सी के बाद एल आया है तो इस वक्त भी वो के की आवाज़ देगा। कंप्यूटर, सो इस सी ओ एम पी यू टी ई आर, सो इस कंप्यूटर। सो इस आप देखें सी के बाद ओ आया है ना, तो तब भी सी जो है ना वो के की आवाज़ देगा। सो रूल इज़ सिंपल। अगर आप कोई नया लफ्ज़ देखें, आपने उस लफ्ज़ को ज़िंदगी में कभी भी पहले नहीं देखा, नहीं पढ़ा, तो आपको अगर वो प्रोनाउंस करना पड़े तो आपको ये रूल जो है, ये फार्मूला जो है, ये जहन में ला के तो आप वो नया लफ्ज़ भी आसानी के साथ पढ़ सकेंगे अगर उसमें सी कहीं पे भी आया हुआ है। तो उम्मीद है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। लेकिन यहाँ पे एक मसला है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर सी के बाद एच आ जाए तो फिर वो चे की आवाज़ देगा, चे की आवाज़। फॉर एग्ज़ाम्पल चैरिटी। अब चैरिटी में आप देखें तो इसकी स्पेलिंग है सी एच ए आर आई टी वाई, चैरिटी। तो यहाँ पे सी के बाद एच आया है तो आई ई और वाई नहीं है, तो हमने जो कानून बनाया था तो उसके
मुताबिक तो अब ये के की आवाज़ देनी चाहिए ना, लेकिन नहीं, यहाँ पे के की आवाज़ नहीं देगा, यहाँ पे चे की आवाज़ देगा। ये सिर्फ़ और सिर्फ मसला है एच के साथ। अगर सी के बाद एच आ जाए तो मुख्तलिफ आवाज़ जो है ना वो बनाते हैं। लेकिन अभी मैं आपको बहुत सारे मिसालें दूंगा कि किस लफ्ज़ में सी एच जो है ना वो किस तरह की आवाज़ निकालेगा। चैरिटी तो हम ये एक लफ्ज़ हुआ, इसमें चे की आवाज़ हो गई। चिप्स, जो हम चिप्स खाते हैं, तो वो भी सी एच वहाँ पे जो है वो चे की आवाज़ देगा। चॉकलेट, यानी हम चॉकलेट खाते हैं ना, तो वो भी वहाँ पे भी सी एच जो है वो चे की आवाज़ देगा। इस तरह बहुत सारे अल्फाज हैं। ज़्यादातर अल्फाज में जो सी एच है वो चे की आवाज़ देगा। यानी चीविंग, जैसे कि हम कोई चीज़ खाते हैं, इसको चीविंग कहते हैं। या हम अगर चीविंग गम, जैसे हम बबल गम कहते हैं, जब हम उसको कहते हैं चीविंग गम, तो वो भी सी एच से शुरू होता है, उधर भी वो चे की आवाज़ देगा। चिली, यानी मिर्चें, चिली, तो वो भी जो है वो चे की आवाज़ देगा। चिकन, सबको पता है चिकन की स्पेलिंग क्या है, वहाँ पे भी सी एच जो है वो चे की आवाज़ देगा। अब आते हैं कि अगर सी एच हो तो उस वो के की आवाज़ भी देता है। हेडेक, सर दर्द। स्टमक, हमारा जो मैदा है इसको स्टमक कहते हैं, तो इसकी स्पेलिंग है STOMACH, तो इसमें भी सी एच आता है, लेकिन यहाँ पे ये के की आवाज़ दे रहा है, चे की आवाज़ नहीं दे रहा। तो इसका कोई कानून नहीं है, ये आपको याद करना पड़ेगा। एक और लफ्ज़ लेते हैं, टेक्नोलॉजी, तो इसमें भी देखें TECH, टेक, तो वो भी के की आवाज़ आता है। स्कूल, ये एक आम सा लफ्ज़ है, सबको पता है, इसकी स्पेलिंग भी आती है। स्कूल, SCHOOL, स्कूल, तो यहाँ पे भी देखें SCH, तो वो के की आवाज़ दे रहा है। या मैकेनिक, जो गाड़ियाँ वगैरह ठीक करते हैं उसको मैकेनिक कहते हैं। केमिस्ट्री, तो वो भी CH से शुरू होता है, लेकिन उसको पढ़ते हैं केमिस्ट्री, आप केमिस्ट्री नहीं कह सकते, वो गलत हो जाएगा, केमिस्ट्री। इस तरह अब ये दो आवाज़ तो हो गई हैं कि CH अगर आ जाए तो वो या चे की आवाज़ देगा या के की आवाज़ देगा। अब एक और भी है आवाज़ जो CH देता है, वो शीन की आवाज़, जिस तरह इस तरह की आवाज़ भी CH देता है, तो वो भी आपको याद करना पड़ेगा। इसका कोई, जैसे मैंने बोला कि इसका कोई कानून नहीं है। अगर कोई अल्फाज ऐसे हैं जो कि एंग्लो सेक्शन है, जो कि इंग्लैंड या अमेरिकन या इंग्लिश में पैदा हुए हों, इनकी पैदाइश इन ममालिक में हो, तो वहाँ पे तो ज़्यादातर जो है ना वो CH जो है वो चे की आवाज़ देता है। लेकिन बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं इंग्लिश में कि वो दूसरी ज़बानों से आए हैं। बहुत सारे अल्फाज जो हैं वो फ्रेंच से आए हैं, जर्मन से आए हैं, ग्रीक से आए हैं, तो उनके जो प्रोनाउंसिएशन है वो डिफरेंट है फिर, लेकिन वो फिर हमें याद करना पड़ता है। उसकी मैं मिसालें देता हूँ आपको। शेफ़, जो खाने वगैरह पकाता है रेस्टोरेंट्स में, जिसको खाना बनाना आता हो, उसको शेफ़ कहते हैं। उसकी स्पेलिंग देखें तो वो CHEF, तो वो CH है, लेकिन आवाज़ देता है वो शेफ़, श की आवाज़ देता है, ठीक है। मशीन, हम आम तौर पे ज़िंदगी में आम ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं मशीन, तो उसकी अगर आप स्पेलिंग देखें तो है MACHINE, तो अगर CH है तो मशीन नहीं कह सकते, क्योंकि वो फिर गलत हो जाएगा, मशीन कहेंगे। एक और लफ्ज़ ले लें, पैराशूट। जब आप जहाज़ से छलांग लगाते हैं तो वो जो अपने आप को बचाने के लिए जो छतरी सी खोल लेते हैं हवा में, उसको पैराशूट कहते हैं। उसकी भी स्पेलिंग देखें तो उसमें भी CH आता है, लेकिन वो पैराशूट कहते हैं, पैराचूट नहीं कहते हैं। उम्मीद है आप लोगों को इसकी समझ आ गई होगी। अब यहाँ पे एक बात और आपने याद करनी है कि फ़र्ज़ करें एक लफ्ज़ है और उसका जो इख्तिताम है, यानी उसके आखिर में सी आता है, वो लफ्ज़ ख़त्म ही सी पे होता है। अब सी के बाद कोई दूसरा लेटर नहीं है,
उस हालत में सी जो है वो हमेशा के की आवाज़ निकालेगा। मिसाल के तौर पे एक लफ्ज़ है बेसिक, सो आखिर में सी आता है, सी के बाद कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पे जो सी है वो के की आवाज़ निकालेगा। यहाँ पे एक और लफ्ज़ ले लेते हैं लाइक मैग्नेटिक, तो यहाँ पे भी सी एंड पे आता है, तो यहाँ पे भी ये के की आवाज़ निकालेगा। या साइंटिफिक, इसमें भी सी जो है वो के की आवाज़ निकालेगा। या इस तरह बहुत सारे अल्फाज हैं, बहुत ज़्यादा अल्फाज ऐसे हैं जो कि जिसका इख्तिताम जो है वो सी पे होता है, एंड पे सी होता है। यानी इलेक्ट्रॉनिक, आप इस लफ्ज़ में भी देखिए आखिर में सी है तो वो के की आवाज़ निकालेगा। या डिप्लोमेटिक या एनर्जेटिक, तो बहुत सारे अल्फाज हैं। तो ये याद रखें कि अगर एंड पे सी आता हो तो वहाँ पे सी जो है वो हमेशा के की आवाज़ निकालेगा। तो अगर आप लोगों को कोई भी ऐसा एक रूल हो या किसी भी ऐसी चीज़ की समझ ना आई हो, तो ना आ रही हो, तो आप लोग हमें मैसेज में बता सकते हैं। तो हम इस तरह एक छोटी सी वीडियो आप लोगों की स्पेशली सिर्फ उस पॉइंट को एड्रेस करने के लिए हम एक छोटी सी वीडियो बना सकते हैं और आप लोगों को एक्सप्लेन कर सकते हैं वो चीज़। तो उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ गई होगी और बहुत सारे दोस्तों को फ़ायदा भी हुआ होगा। तो लाइक करना ना भूलिए और शेयर करना ना भूलिए। इंशाल्लाह अगली वीडियो में दोबारा मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।